टोर्नाडो क्या होती है? टोर्नाडो को मतलब आप अंधड़ भी कह सकते हैं। तो टोर्नाडो हमारे नेशन में बार बार आती नहीं है। टोर्नाडो एक डार्क फनल शेप क्लाउड होते हैं, यानी ऐसे बादल होते हैं जिसका शेप फनल होता है। फनल का मतलब जो टॉप पर, जिसका जो टॉप होता है वो बड़ा चौड़ा होता है और जब आप उसके बॉटम पे जाएंगे तो वो सकरा होने लगता है। ये ऐसे क्लाउड होते हैं जो कि स्काई में, जिसका फॉर्मेशन स्काई में होता है और उसके बाद ये धरती पर आना शुरू करते हैं, धरती पर आते जाते हैं। बहुत सारे जो टोर्नाडो होते हैं वो काफ़ी कमज़ोर होते हैं। टोर्नाडो अपनी मूवमेंट 300 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से कर सकते हैं। साइक्लोन में ही, जब साइक्लोन आती है, चक्रवात आती है, तो टोर्नाडो भी फॉर्म होने लगते हैं।